तो और यहाँ पे है मैं, और आज आपने देखा ही होगा पापा साइन कर रहे हैं पेपर्स पे, क्योंकि हम लेने वाले हैं कार। तो अभी देखेंगे, तो आप गेस करना वो कौन सी कार है। और फिर यहाँ पे मेरी बहन भी आई है, और यहाँ पे पापा साइन कर रहे हैं। उनको फिर से दिखाती हूँ, देख सकते हैं आप। ये मेरे काका है, ये मेरे पापा, और वहाँ पे गणपति बापा है, तो मैं आपको दिखाती हूँ। देखो, यहाँ पे है गणपति बापा। तो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और जिसने सब्सक्राइब कर दिया उसको थैंक यू। और यहाँ पे है आरती का काम, आपको दिखाती हूँ। लोग अभी शायद से टेस्ट ड्राइव करने जाएंगे, देख सकते हैं आप। बहुत ही लंबी है, और यहाँ पे हैंग परी है, भी है। यहाँ पे और जब मेरी गाड़ी दिखाएंगे तभी मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। मेरे पापा साइन कर रहे हैं, देख सकते हैं। और मेरे चाचू हाय करो, और ये मेरी चाची हाय करो, ये। और फिर यहाँ और ये मेरी मम्मी है, और ये मैं हूँ। जब भी दिखाएंगे गाड़ी तो, और पापा भी साइन देख सकते हैं। अभी हाय वगैरह नहीं बोल सकते, जब भी दिखाएंगे ना, अभी प्रोसेस चालू है, जब भी दिखाएंगे ना तभी, ठीक है।